कई लोग खांसते तो कफ आता है और फिर निकल जाते हैं। खांसे कफ आए निकलना नहीं चाहिए, नुकसान करता है। और जिसको कफ आता है उसको लस्सी छाछ दही नहीं खानी पीनी चाहिए, कुछ दिन दूध बूध का सेवन नहीं करना चाहिए। और कफ मिटाना हो तो दाहिने नाक से श्वास ले और रोके और रम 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 कफनाशक अग्नि देवता का प्राकट्य जप करे 1.5 मिनट और बाएं नाक से श्वास छोड़ दे। 3 से 5 बार करे। एक दिन में कफ संबंधी गड़बड़ छू। अभी मेरे को हो रहा है तभी करूंगा, शाम को टनाटन। खांसी सर्दी कफ है तो गोलियां लेकर जो कफ मिटाते हैं तो उनका कफ सूख जाता है, फिर बारीक कण इकट्ठे हो जाते, ब्लॉकेज बनता है, हार्ट अटैक बनता है, ब्रेन ट्यूमर बनता है, कमर ट्यूमर, शरीर का ट्यूमर बन जाता है। इसलिए सर्दी मिटाने के लिए अंग्रेजी दवा की गोली भविष्य में नुकसान करती है। भूल कर भी बच्चों को इन गोलियों के गुलाम मत बनाओ। बच्चों को भी कफ संबंधी बीमारियां होती है। साल में 3 बार बच्चों की बीमारियों का मौसम होता है, तो कफ की प्रधानता है। तो जो कफ सिरप बच्चों को पिलाएं तो डॉक्टर के यहाँ जाना नहीं पड़ेगा। बच्चे को गड़बड़ हुई है तो कफ सिरप पिला दिया थोड़ा सा, 1-2 दिन 3 दिन, बस ठीक हो जाएगा बच्चा। कोई अंग्रेजी दवा की जरूरत नहीं रही। उल्टी हो गई, दस्त हो गए, कोई चिंता की बात नहीं। कफ सिरप है अथवा तुलसी वट्टी, एक गोली। एकदम छोटा बच्चा है तो 1 गोली, और बड़ा बच्चा है 10-12 साल का तो 2 गोली भी दे सकते। मासूम बच्चों को कफ संबंधी तकलीफें होती है साल में 3 बार। कफ सिरप, तुलसी वट्टी और पानी। 1 लीटर पानी उबाल के 250 ग्राम कर दे, बच्चों को एकदम जादुई फायदा कर देगा। कोई दवा की जरूरत नहीं, कफ सिरप की भी जरूरत नहीं। 1/4 पानी हो जाए तो कफ संबंधी सारी बीमारियां मार देगा। आधा पानी हो जाए तो पित्त संबंधी बीमारी मारेगा। पौना पानी हो जाए, पौना लीटर, 1 लीटर में से पौना लीटर वायु संबंधी बीमारियों को भगा देगा। खाली पानी उबाल के पीना है। 1 लीटर पानी में से पौना लीटर कर दिया तो वायु संबंधी बीमारियों में आराम हो जाएगा। आधा लीटर कर दिया तो पित्त गर्मी संबंधी बीमारियों में आराम होगा। और 1/4 हिस्सा कर दिया तो कफ संबंधी बीमारियां भाग जाएगी। दम्मा है, कफ है, टीबी है, उसमें आराम मिलेगा।